जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो, एक छोटी सी चिड़िया के ऊपर हजारों चींटियां लिपटी हुई है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये चिड़िया जिंदा है, इसकी मौत नहीं हुई है और ना ही ये चींटियां इस चिड़िया को खाने वाली हैं। दरअसल ये इलाज की एक टेक्निक है जिसे एंटिंग कहा जाता है। असल में इस प्रक्रिया में एक पक्षी जिसके ऊपर पैरासाइट्स लग जाते हैं, वो चिड़िया चींटियों को खुद के शरीर पर चढ़ने देती है, जिससे चींटियां अपने फॉर्मिक एसिड से उस चिड़िया का इलाज कर सकें। इससे चिड़िया के शरीर पर मौजूद पैरासाइट्स मर जाते हैं, जिसके बाद वो चिड़िया पैरासाइट से पूरी तरह से मुक्त हो जाती है।